सो हे गाइस, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। इसको अनबॉक्स करके दिखाऊंगी। ये है एक बारबी सेट। आप देख सकते हैं इस पे एक डॉल है और ये बहुत ब्यूटीफुल है। इसकी 3D आइजेस है, देख सकते हैं आप। और अब हम इसे अनबॉक्स करेंगे। आप इस पे बहुत सारी सैंडल्स भी है और इसके पीछे देखेंगे क्या क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर ना 1 पर्स है, 2 परफ्यूम बॉटल्स है, 2 रबर है, एक सैंडल है, एक 4 जूते हैं, एक टोपी है, 2 कंघी है और 2 स्लीपर्स, एक स्लीपर वाला क्लिप है, 2 स्लीपर वाला क्लिप है। ओके, नाउ लेट्स गेट अनबॉक्स इट। ये देख सकते हैं आप, ये 2 हमारे पैकेट्स हैं। हम दोनों को निकालते हैं और ये हमारा निकल गया। इसके अंदर है एक टोपी, ये देख सकते हैं आप। ये एक टोपी है, बहुत ब्यूटीफुल है। इसका पैटर्न भी बिल्कुल न्यू टाइप का है और हम इस डॉल पे इसको पहना कर देखते हैं कैसा लग रहा है इसके पे। देखिए बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है। और देखिए एक और जूती पहनी हुई है वो साथ में और इसकी सिर्फ ना वो बस मोड़ते हैं और इसका सिर्फ कमर ही मोड़ता है, इसके और हाथ मोड़ते पूरी तरीके से फ्लेक्सिबल है। और यहाँ पर हमें एक कंघी दिया हुआ है और उसका मिरर रियल नहीं है, स्टिकर लगा हुआ है उस पर। और एक कंघी है, कंघी बहुत अच्छा है, अच्छी क्वालिटी का भी है, देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी क्वालिटी का है। अब हम दूसरे पैकेट को अनबॉक्स करेंगे। नाउ ये देख सकते हैं आप, ये हमारा पर्स वाला वो है। देखिए ये हमारा पर्स है और उसके बाद ये हमारी वही स्लीपर वाली क्लिप्स है। इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। डॉल के पे लगाएंगे तो बहुत अजीब टाइप का लगेगा, देखना। ये देखो बहुत अजीब लग रहा है। और ये हमारा 2 रबर है, देख सकते हैं आप। और ये हमें रिंग मिली है, बहुत ब्यूटीफुल रिंग है, बहुत सुंदर लगेगी, देखो। और ये एक कैंडी वाली रिंग है और एक टेडी बियर टाइप का रिंग है। और अब इस पे से ये हमारी एक लोशन बॉटल है, ये लोशन बॉटल है और ये परफ्यूम बॉटल है। और यहाँ पर देख सकते हैं सिंड्रेला वाली शूज़ है, वो बहुत ब्यूटीफुल लगी, सिंड्रेला वाली है। और ये भी है, ये भी बहुत ब्यूटीफुल लग रही है, ये किसी बारबी की होगी। ये भी बहुत ब्यूटीफुल लग रही है, देखो इसका पैटर्न कितना सब। It's my first video in YouTube. Please like and subscribe my channel. Thank you guys. Bye.